हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ सर्दी जुकाम खांसी के घरेलू उपाय बता रही हूँ। यहाँ पर हमने अदरक लिया है। अदरक को थोड़ा सा कट कर लिया है। अब इसको छील लिया है। इसी तरह से छील लेना है। अब छील के इसको बारीक कूट लेना है। इसी तरीके से बारीक कूट लेना है। अब ये कूट गया है। अब यहाँ मैंने एक चमचा लिया है, एक छलनी लिया है। अब सारा कुटा हुआ अदरक को इकट्ठा करके छलनी में डाल लेना है। अब इसको उंगलियों से दबाकर सारा रस निकाल लेना है। इसी तरह दबा कर सारा रस निकाल लेना है। अब हम मीडियम गैस पर इसको रस को गर्म करना है। रस गर्म हो गया है। अब यहाँ पर 1 चम्मच शहद इसमें ऐड किया है। अब शहद को अच्छे से मिला लेना है। ये घरेलू नुस्खा हमारा बनकर तैयार है। मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अभी नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अब बड़े हों तो 1 चम्मच दे दीजिएगा और बच्चों को आधी चम्मच पिला दीजिएगा। इसी तरह सुबह शाम इसको पीने से सर्दी खांसी में आराम मिलेगा।